हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। मेरा नाम जीतन और आप देख रहे हैं जीतन टेक। मैं आपके लिए मदरबोर्ड H81 लाया हूँ जो कि i5 4 जनरेशन का CPU लगाने वाला हूँ। इसमें आप देख सकते हैं मैं प्रोसेसर इसमें लगा रहा हूँ जो कि ये इंटेल का i5 4 जनरेशन CPU है। मैं इसको अनबॉक्सिंग करके बारीकी से आपको दिखा देता हूं। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर नया है तो एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को क्लिक कर देना ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। मदरबोर्ड में भी एरो मार्क दिया हुआ है और सीपीयू में भी एक एरो मार्क दिया हुआ है जो कि उसको अच्छे तरीके से बैठा देंगे और इसमें चिपका देंगे। इसके ऊपर एक थिनर पैच देंगे जो कि सीपीयू ज़्यादा हीट ना हो पाए और थोड़ा ठंडा रखने में हेल्प करता है। मैं कैसे लगा दे रहा हूँ आप इसमें बारीकी से अच्छे तरीके से देखिए, उस तरह ही आप इसमें लगा सकते हैं। सीपीयू के ऊपर थर्मल पैच देने के बाद उसके ऊपर हम ये सीपीयू फैन लगा देंगे जो कि इसको अच्छे तरीके से इसमें बैठा देंगे। सीपीयू पैन का सॉकेट हम मदरबोर्ड में अच्छे तरीके से बैठा देंगे और उसको लगा देंगे। उसके बाद हम 8GB रैम लाएंगे और पीसीबी स्लॉट में लगा देंगे। मैं कैसे लगा दे रहा हूँ आप अच्छे तरीके से देखिए, आप भी उस तरह अच्छे तरीके से लगा देना। मैं इसमें 8/16GB तक रैम लगाऊंगा जो कि मदरबोर्ड H81 है। उसके ऊपर हम 8GB रैम जो कि DDR3 है उस मदरबोर्ड के सॉकेट में मैं अच्छे तरीके से लगा दे रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं ये है SATA केबल जो कि मैं हार्ड डिस्क में लगाऊंगा और एक SSD में लगाऊंगा जो कि मैं आपको दिखा दे रहा हूं। तब तक के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें और कौन सा पार्ट्स कहां लग रहा है आप बारीकी से अच्छे तरीके से देख लीजिए। मैं एक i5 4 जनरेशन का कंप्यूटर बिल्ड करने जा रहा हूं जो कि मैं आपको अच्छे तरीके से बता दे रहा हूं। आपको भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलना है तो आप हमारे चैनल पे जाइए और सभी वीडियो को एक एक बार ज़रूर देखें। मैं बहुत सारे वीडियो बना चुका हूं जो कि आप उसमें जाकर बहुत सारे इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। चलिए मैं कैबिनेट लाया हूं और कैबिनेट के ऊपर मदरबोर्ड फिट कर देता हूं और आपको सभी को बारीकी से अच्छे तरीके से दिखा देता हूं। तब तक के लिए आप वीडियो को एंड तक बने रहें और कौन सा पार्ट्स कहाँ लग रहा है आप बारीकी से अच्छे तरीके से देख लीजिए। अगर आपने हमारे चैनल पे नया है तो एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को क्लिक कर देना ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। मैं आपके लिए ऐसे ही नया नया वीडियो हमेशा लाता रहूँगा। तब तक के लिए आप हमारे वीडियो के एंड तक बने रहें और हमेशा प्यार देते रहें।